एक किस करनी है बस, हमें थोड़ा सा कवर कर लो। तुम कर यार गाइस, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आपको और भी अच्छा करने लेके आई आपकी रिट्स एक बहुत ही धमाकेदार वीडियो। सो गाइस, आज की जो वीडियो के रिएक्शन है ना, वो बहुत ही फाड़ा है। आप खुद चलकर वीडियो को देखो। मिलते हैं वीडियो के बाद में। क्या अच्छा है क्या बुरा, आप ये नीचे कमेंट करके हमें बता देना। बाय बाय दोस्तों, थैंक यू सो मच दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों। आप ना बेबी यार, तुम इतने दिनों से मिले क्यों नहीं? मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। बैठो यार। बेबी कल की पिक्चर तो दिखाई है ना तुम्हें मैंने रात में, तो अच्छी तो थी। कहा यार, बहुत मजा आया कल की पिक्चर में। दोबारा पिक्चर कब बनाएंगे ये तो बताओ। तो वो तो सिर्फ ट्रेलर था, थोड़े दिन रुको तो सही पूरी फिल्म बनाएंगे यार। यार वो सिर्फ ट्रेलर था। यार पब्लिक प्लेस पे हम ये सब कर रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना किसी को? हाँ। नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। बेशरम मन। अरे अरे अरे, क्या कर रहे हो? ये क्या हुआ? क्या हो रहा है ये सब? मेरा बंदा है, क्या हो गया? नहीं, ऐसी जगह पे ये करोगे? यार अब क्या करें, हमारे जाने के होटल जाने के पैसे ही नहीं है। तुम्हें इतना तरस, तुम्हारे पैसे है तो तुम ही दे दो ना। ऐसे थोड़ी होता है। क्या करें छोड़ो ना यार इन्हें। अरे रुको, ये तो प्लेस में तुम ऐसे करोगे यार। और क्या करें, प्राइवेसी में जाने के पैसे तो नहीं है, तो गरीब है यार। उसके लिए इन्हें ना जलन हो रही है हमसे। आपका बॉयफ्रेंड नहीं है क्या? आपको जलन हो रही है? बॉयफ्रेंड है। मुझे तो लग रहा है तुम्हें हम आप कहाँ जाते हो ओयो में यार? जाना चाहिए प्राइवेसी। मतलब तुम भी ओयो में जाती हो? लेकिन यार हम गरीब लोग हैं, हमारा क्या? रुको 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 रुको, क्या हो रहा है ये? मतलब आप हमारे सपोर्ट करो ना। आपके पास पैसे होते हैं, हमारे छोड़ना होता है, हम कहाँ ऐसे जाए? थोड़ी होता है। क्या आप इतनी ऐसी जगहों पे ऐसे करोगे? अरे तो आप तुम्हारा प्यार करने वालों को सपोर्ट मैं कब बताती करोगे? हूँ, इसका मन कर रहा है, मतलब इसमें सामने से आके देख रहे हो। हाँ, इसका भी मन कर रहा है। तो सामने से आके देख रहे हो आप? जी नहीं, थोड़ी देर ऐसा कवर कर लो यार। नहीं है एक किस करनी है बस, हमें नहीं, थोड़ा सा कवर कर अरे लो। तुम कर यार ये मैं बता यार, रहा हूँ। आप टेपी होते जा रहे हो। यार तुम्हें नहीं करने दो। नहीं, रुको। यहाँ पे नहीं कर। कहाँ पे यार दिक्कत हो रही है? तो तुम के बैठो ना, हमें तो आप बैठ जाओ, जो हम थोड़ा थोड़ा आराम मुझे लग रहा है इसे देख के ना फीलिंग्स आ रही है बहुत ज्यादा। आप आराम से बैठ जाओ, परेशान नहीं करेंगे, आराम से बैठ जाओ। नहीं तो आप लोग थोड़ा कहीं थोड़ा और कर जाओ। लेंगे ना। नहीं, आप लोग कहीं और जाओ। यार जाओ ना, हम तो यहाँ धूप लेते आए ना। थोड़ा मेरा बंदा कुछ भी कर उसके साथ, तुम्हें क्या दिक्कत हो रही है? ये हाथ तो लगाओ ना, बहुत देखती है यार। हाँ क्या हुआ? प्राइवेट प्लेस पे जाओ यार। तुम्हें यही करना है, ठीक है? जो करना है, क्योंकि तुम्हारे पास पैसे नहीं। तुम्हारे पास है तो दे हो ना निकाल के। छोड़ो आप ना, बहस मत करो, हम चल चलो, हम जा रहे हैं यार। मूड अभी हमारा गर्म है, हम ठंडे नहीं होने। इधर तो आओ, इधर तो आओ, तुम मेरे साथ चलो। जान आ जाओ, ये 3 लोगों में एग्री हो गई है, जल्दी आओ। अरे यार एक्चुअली हमें सीरियसली हाँ एग्री हो गई है यार। 3 तो समझ आ रहा है ना? 3 समझ यार। हम ना एक प्रैंक शूट करते, देखो सामने कैमरा लगा हुआ है। मजाक कर रहे हैं यार तुम्हारे साथ। अच्छे लोग हैं यार। हमारे रिएक्शन बहुत अच्छे हैं, सोचे था यार। कोई दिक्कत नहीं, YouTube पे अपलोड कर दे। नहीं कोई दिक्कत नहीं। थैंक यू। आप बैठे रहो, बॉयफ्रेंड का वेट कर रहे हो क्या? कर तो तुम भी बॉयफ्रेंड का वेट कर रही हो। पक्का कुछ ना? नहीं फिर ठीक है, बाय। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो? उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी आपको हर बार की तरह। तो प्लीज़ इस लाइक करें, शेयर करें, और जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है रिट्स धवन का या फिर मेरा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जल्दी से मिलियन करा दें यार। बस आप ही लोग हो जो मिलियन करा सकते हो। बाकी अच्छी वीडियोस और आती रहेगी, हम भी हंसते रहेंगे और आपको भी हंसाते रहेंगे। हम लोग मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों, करो। थैंक यू सो मच दोस्तों।